नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स डॉट शिक्षा वेबसाइट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूँगा बेस्ट कार वैक्यूम क्लीनर अंडर 2000 रुपीज़। 2000 रुपये से कम कीमत में एक बढ़िया वैक्यूम क्लीनर मशीन जो उपयुक्त है कार की सफाई अंदर से करने के लिए। दोस्तों, यहाँ आप जानेंगे iGrid कार वैक्यूम क्लीनर के बारे में। इसकी अभी की कीमत है भारतीय बाजार में 1800 रुपये, 1800 रुपीज़। दोस्तों, 2000 रुपये से कम कीमत में iGrid ब्रांड का यह कार वैक्यूम क्लीनर बहुत बढ़िया है। यह लाइट वेट है, पोर्टेबल है। इसके साथ दिए गए सारे अटैचमेंट इसे काफ़ी इफेक्टिव बनाते हैं। उसके थ्रू यह गाड़ी के सभी हिस्से तक आसानी से पहुंच सकता है। यह वैक्यूम क्लीनर उपयुक्त है कार के लिए, एसयूवी के लिए, एमयूवी के लिए। आपका गाड़ी चाहे जो भी हो, अंदर से 100% सफाई के लिए iGrid ब्रांड का यह कार वैक्यूम क्लीनर जो उपलब्ध है 2000 रुपये से कम कीमत में, बहुत बढ़िया ऑप्शन है। इसका मेंटेनेंस ऑलमोस्ट नील है। अगर आप इसको संभाल के इस्तेमाल करते हैं तो यह वर्षों तक चलेगा। दोस्तों, इस बढ़िया कार वैक्यूम क्लीनर के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स डॉट शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहां आपको इस बढ़िया कार वैक्यूम क्लीनर का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं iGrid कार वैक्यूम क्लीनर के खास टेक्निकल फीचर्स। इसमें दिया गया है 150 वाट का मोटर। इसमें है स्टेनलेस स्टील फिल्टर जो वॉशेबल है, जिसको आप पानी से धो सकते हैं। इसका मैक्सिमम एयर फ्लो है 4000 PA। दोस्तों, वैक्यूम क्लीनर में एयर फ्लो मेजर किया जाता है कि 1 मिनट में एक वैक्यूम क्लीनर कितनी मात्रा में एयर खींच सकता है। यही उसकी मैक्सिमम एयर फ्लो क्षमता होती है। तो ये नंबर जितना ज़्यादा बड़ा होगा वो वैक्यूम क्लीनर उतना ज़्यादा इफेक्टिव है, पावरफुल है। आप इसको सक्शन कैपेसिटी भी कह सकते हैं। जब आप वैक्यूम क्लीनर के स्पेसिफिकेशन देखते हैं तो कहीं पे दर्शाया हुआ होता है मैक्सिमम एयर फ्लो और कहीं पे दर्शाया हुआ होता है सक्शन कैपेसिटी। ये दोनों एक ही चीज़ है। तो इस कार वैक्यूम क्लीनर का मैक्सिमम एयर फ्लो है या फिर सक्शन क्षमता है 4000 PA, जो कि एक बड़ा नंबर है और यह दर्शाता है यह कार वैक्यूम क्लीनर काफ़ी फास्ट है, काफ़ी इफेक्टिव है, काफ़ी पावरफुल है। इस कार वैक्यूम क्लीनर के मैन्युफैक्चरर के अनुसार इसमें इस्तेमाल किया गया है पेटेंटेड साइक्लोन फिल्ट्रेशन सिस्टम, जो कि काफ़ी इफेक्टिव है। और इस मशीन की पावर रिक्वायरमेंट है 12 वोल्ट DC और इसका वेट है 889 ग्राम्स। तो दोस्तों, 2000 रुपये से कम कीमत में उपलब्ध iGrid कार वैक्यूम क्लीनर के खास टेक्निकल फीचर्स देखने के बाद अब आइए देखते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स। तो इसका पहला प्रो फीचर है कि इसका सक्शन काफ़ी पावरफुल है। जैसा कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया, इसका सक्शन कैपेसिटी है 4000 PA। इसमें दिया गया स्टेनलेस स्टील फिल्टर वॉशेबल है। आप उसको रनिंग वाटर के नीचे धो सकते हैं और उसको फ्रेश कर सकते हैं। इसमें कोई डस्ट बैग नहीं दिया गया है, जो कि मेरे राय में एक अच्छी पहल है। इससे पर्यावरण की सुरक्षा होती है। इस वैक्यूम क्लीनर के पीछे में डस्ट कंटेनर है, तो जहाँ पे सारे डस्ट जाकर के जमा होते हैं। तो आप इस वैक्यूम क्लीनर के इस्तेमाल के बाद इसके डस्ट कंटेनर को अलग करके उसको साफ कर सकते हैं, उसको धो सकते हैं। तो डस्ट बैग की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है और इससे पर्यावरण की सुरक्षा होती है। इसका चौथा प्रो फीचर है कि यह पोर्टेबल है और लाइट वेट है। जैसा कि मैंने बताया कि इसका वजन 1 kg से कम है। इसका डिजाइन बहुत बढ़िया है, तो इसको इस्तेमाल करना बहुत आसान है। इस कार वैक्यूम क्लीनर को इसके एसेसरीज के साथ जोड़ करके
गाड़ी के कोने कोने तक पहुंचकर सारे धूल कण और गंदगी को साफ करना बहुत आसान है। और इसका 5वां प्रो फीचर है कि यह कार वैक्यूम क्लीनर कर सकता है 100% क्लीनिंग। ऐसा कोई एरिया नहीं है गाड़ी का जहां पे यह कार वैक्यूम क्लीनर नहीं पहुंच सकता है और वहां पे पड़े धूल कण और गंदगी को नहीं हटा सकता है। यह कार वैक्यूम क्लीनर गाड़ी के कोने कोने तक पहुंच सकता है और वहां पे पड़े धूल कण और गंदगी को बहुत आसानी से हटा सकता है। इसका 6ठा प्रो फीचर है, इसका कोई मेंटेनेंस कॉस्ट नहीं है। इसमें दिया गया स्टेनलेस स्टील फिल्टर वॉशेबल है। इसके मोटर यूनिट को छोड़ करके इसके सारे पार्ट्स को आप आसानी से अलग कर सकते हैं और उसको पानी में धो सकते हैं। जहां तक कॉन्स की बात है तो मुझे इसमें कोई कॉन्स नहीं दिखाई दिया। थोड़ा सा प्राइसी है यह मशीन, 1800 रुपये थोड़ी सी ज़्यादा कीमत है। बाजार में बहुत सारे कार वैक्यूम क्लीनर अवेलेबल हैं जो कि आसानी से 1200, 1300, 1400 रुपये की कीमत में मिल जाते हैं, लेकिन उसके फीचर्स उतना बढ़िया नहीं है जितना अच्छा है iGrid कार वैक्यूम क्लीनर। तो दोस्तों, iGrid कार वैक्यूम क्लीनर के खास टेक्निकल फीचर्स एंड प्रोज एंड कॉन्स देखने के बाद अब आइए देखते हैं कि इसके सेल्स बॉक्स में क्या क्या दिए गए हैं। इसके सेल्स बॉक्स में है 1 यूनिट कार वैक्यूम क्लीनर, 1 पीस स्क्वायर ब्रश, और इस स्क्वायर ब्रश का आप इस्तेमाल करेंगे लार्ज सरफेस एरिया को क्लीन करने के लिए। उसके बाद है सक्शन टूल, इसका इस्तेमाल आप करेंगे सीट के बीच में जो डिफिकल्ट टू रीच एरिया होता है उसको क्लीन करने के लिए। 1 पीस एक्सटेंशन पाइप, इसका इस्तेमाल आप करेंगे गाड़ी के कोने कोने की सफाई करने के लिए। और साथ ही दिया गया है एक पावर कॉर्ड जिसकी लंबाई है 4 मीटर। दोस्तों, iGrid ब्रांड का यह कार वैक्यूम क्लीनर लाइट वेट है। इसको इस्तेमाल करना काफ़ी आसान है। इसको असेंबल करना यानी कि इसके पार्ट्स को जोड़ना बहुत आसान है। जोड़ने के बाद इसका इस्तेमाल करना बहुत आसान है और इस्तेमाल करने के बाद फिर से इसको अलग अलग करके पैक करना बहुत ही आसान है। यह लाइट वेट है, इफेक्टिव है। यह कुछ ही मिनटों में आपकी गाड़ी की अच्छी सफाई कर सकता है। iGrid ब्रांड के अनुसार यह वैक्यूम क्लीनर इतना पावरफुल है कि 0.3 माइक्रोन तक के पार्टिकल्स को वह आसानी से खींच लेता है और उसको भेज देता है डस्ट कंटेनर में। तो यह मशीन काफ़ी पावरफुल है, काफ़ी इफेक्टिव है और 100% क्लीनिंग करता है। और इसके साथ दिया गया एसेसरीज इसे काफ़ी इफेक्टिव बनाते हैं और उसके थ्रू यह रीच कर सकता है आपके गाड़ी में उन सभी डिफिकल्ट टू रीच एरिया जहां पे अक्सर धूलकण जमा होते हैं। तो अपने गाड़ी की अंदर से 100% क्लीनिंग के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा iGrid कार वैक्यूम क्लीनर। इसका बिल्ड, डिजाइन, सक्शन कैपेसिटी, फिल्ट्रेशन सिस्टम, दिया गया फिल्टर्स, सब कुछ बढ़िया है। यह बहुत ही बढ़िया कार वैक्यूम क्लीनर है और अभी टॉप रेटेड ऑप्शन है 2000 रुपये से कम कीमत में। इसके कीमत पे मत जाइए, इसके परफॉर्मेंस को देखिए। दोस्तों, अगर यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।